हेलो फ्रेंड्स। तो स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे राजन यूनिवर्स। और मैं आपको बता दूँ आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और आज के दिन हमने बनाया है डोरबेल को, और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है यार। तो लास्ट तक देखिए। और मैं बता दूं आपको कि यार इसमें कुछ भी 1 रुपया मेरा पैसा खर्चा नहीं हुआ है, और फिर भी मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन किया है। और अंदर से बाहर तक मतलब बटन है। तो मैं एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना यार, क्योंकि हम लोग अच्छे से वीडियो हमेशा आते रहते हैं। और धन्यवाद। देखिए लास्ट लास्ट तक वीडियो को। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, डोरबेल बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहली बात, किसी न किसी बोर्ड की हमें आवश्यकता होगी। और उसके बाद से किसी बाउल को आप ले सकते हैं। मैंने इसको पहले से ही लिख दिया है ताकि ये ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, आप लोग जब आएँ उसे समझ सकें। और इसके बाद एक बैटरी लगेगी। मैंने बहुत बड़ी बैटरी ली है, लेकिन इस मोटर को चलाने के लिए हमें छोटी बैटरी से भी काम चल सकता है, लेकिन मेरे घर में था नहीं, इसलिए मैंने बड़ी बैटरी का यूज करना पड़ा। क्योंकि इसमें लॉकडाउन भी चल रहा है, इसलिए मैं बाज़ार से ला भी नहीं सकता हूँ। और ये देखिए मेरे पास मोटर है, और मोटर में आप एक काम कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक मतलब लगाया हुआ है, ये एक नट है, इसे लगाया हुआ है। तो आप भी इसको फिक्स कर सकते हैं इसमें। और उसके बाद से मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे बनाते हैं। यही इंस्ट्रूमेंट है, और इससे ज़्यादा कोई भी इंस्ट्रूमेंट की आवश्यकता नहीं है। और एक चीज़ को और आवश्यकता होती है बटन की, ताकि जब बटन दाबें तब हमें मतलब दूर की बेल सुनाई पड़े। तो आप देखिए अभी कैसे बनता है। तो अगर बात करें हम कैसे डोरबेल को बनाएंगे, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको ये जो बाउल है, मतलब जो ये कटोरा है, आप कोई भी कटोरा अपने घर से ले सकते हैं। उसको मैं किसी मतलब कोई ना कोई टेप से मैं यहाँ पे लगा कर इसको और इसको चपकाने वाला हूँ, ठीक है, ताकि ये चपक जाए और हमें आसानी हो डोरबेल बनाने में। तो आप देखते रहिए कैसे ये बनता है। तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसे मतलब इस बाउल को मैंने पूरी तरीके से टेप से चारों तरफ से अटैच कर दिया, ताकि ये मतलब जब घंटी बजे तो ये इसमें सपोर्ट पूरा बना रहे, और ये परमानेंट के लिए ऐसे ही रहे। आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से। आप कैसे भी इसको अटैच कर सकते हैं, जरूरी नहीं आप टेप से अटैच करें, या फिर बहुत सारे ऐसे ग्लू आते हैं जिससे आयरन और वुडन चिपक जाते हैं, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं। तो आइए अब इसके बाद हमें क्या करना है। जो ये मोटर है, ये मोटर आप बड़ा भी ले सकते हैं। ये मैंने मतलब घर पे छोटा था इसलिए मैंने छोटा ही लिया। और उसके बाद से यहाँ पे मैं इसको फिक्स करूँगा ताकि ये अच्छे तरीके से काम करे। और यहाँ पे मैंने टेप लगाने वाला हूँ, तो आप अभी देखिए। तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हैं मैंने मोटर को भी इसमें अच्छे तरीके से फिट कर दिया है। और इस टेप के जरिए मैंने इतने अच्छे तरीके से इसको होल्ड किया है कि ये भले ही थोड़ा सा काँप दे, मतलब वाइब्रेशन कर सकता है, लेकिन ये यहाँ से डिटैच नहीं होगा, मतलब यहाँ से हटेगा नहीं। ये परमानेंटली फिक्स हो चुका है, और आप इसे देख सकते हैं अच्छे तरीके से। और इसे मैं दिखा भी दे रहा हूँ आपको, देख सकते हैं मोटर को। ये चूँकि मोटर से दिख नहीं रहा है क्योंकि मैंने इसको टेप से अटैच कर दिया है। और अभी मैं इसको चला के भी दिखाऊंगा आपको। इससे पहले मैं चाहता हूँ इसको मतलब अच्छे से डिजाइन कर दूँ ताकि मतलब कोई देखे तो उसको अच्छा लगे। तो यहाँ पे भी मैं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि अब मैंने अच्छे तरीके से बना दिया है। और यहाँ पे बैटरी है, और यहाँ से बैटरी से आप देख सकते हैं वायर आया हुआ है। और यहाँ पे हमारा ये बटन है, और देख लीजिए कैसे इसको मैंने वायरिंग किया हुआ है। और फिर यहाँ से ये थोड़ा सा लंबा वायर है क्योंकि अभी इसको हम लोग दीवार में फिट करने वाले हैं। और फिर ये जो आप देख सकते हैं जो ये वायर है, इसको मैं यहाँ पर अटैच करूँगा। उसके बाद से ज्यों ही मैं इस बटन को ऑन ऑफ करूँगा, ये अपने आप ही रिंग बेल बजना शुरू हो जाएगा। और आप अभी देखिएगा, मैं पहले इसको वायरिंग कर देता हूँ अच्छे तरीके से। तो आप देख सकते हैं डोरबेल बन के पूरी तरीके से तैयार हो चुका है।
और मतलब पूरे तरीके से आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हम लोगों ने इसको डिजाइन करा है। और तार यहाँ से जा रहा है बाहर की तरफ, और बाहर बटन है, और कोई भी बाहर से मतलब आता है मेरे कमरे में, आप मेरा कमरा भी देख सकते हैं, तो मतलब पूरे तरीके से पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है। तो देखिए मेरा दोस्त अभी बजाएगा तो कैसे रिंग बेल बजता है। हाँ, एक बार और बजाइए। तो आपको पता चल रहा होगा कि कैसे मतलब रिंग बेल बज रहा है। तो अभी एक बार और करके हम दिखाते हैं। देखिए अभी मैं इस बटन को ऑन करूंगा तो बाहर से मतलब अंदर की तरफ से कमरे के अंदर से मतलब आवाज़ आएगी। अब देख लीजिएगा, देखिए अगर कोई बटन प्रेस करता है आपको आवाज़ सुनाई दे रहा होगा अच्छे तरीके से। मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ जाके वहाँ से। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें यार। और अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि हम लोग आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करते हैं। थैंक यू वेरी मच।